नमस्कार, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube चैनल अतुल के आर्ट वर्क में। तो आज हम एक एलिफेंट का स्केच बनाएंगे और मेरी उन लोगों से हाथ जोड़कर विनती है जो जीवों की हत्या करते हैं, कृपया उन्हें न मारें। चलो चलते हैं एक नए स्केच की तरफ। अगर आप स्केचिंग सीखना चाहते हैं तो वीडियो को एंड तक देखें। सबसे पहले जिस भी चित्र का आपको स्केच बनाना है उसकी आउटलाइन बनाएं और आउटलाइन हम ग्रिड मेथड का प्रयोग करके भी बना सकते हैं। ग्रिड मेथड का यूज़ स्केच को बैलेंस करने के लिए बनाते हैं, परंतु यदि आप एक्सपर्ट हैं तो विदाउट ग्रिड मेथड के बिना भी बना सकते हैं, परंतु मैंने कभी ग्रिड मेथड का यूज़ नहीं किया। जब आपकी आउटलाइन बन जाए तो उसके बाद आप शेडिंग का प्रयोग कर सकते हैं। शेडिंग करते समय उसका बहुत ध्यान रखना चाहिए। धीरे धीरे आप स्केचिंग को पूरा करेंगे। स्केच बनाने के लिए पेशेंस और धैर्य का होना बहुत ज़रूरी है और आई होप एक ना एक दिन आप एक अच्छा स्केच बना पाओगे और एक रियलिस्टिक स्केच आप बना पाओगे। और चलो चलते हैं, स्केच को जल्दी जल्दी पूरा करें।
आई होप आप सभी को मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग।